Hello guys, welcome to our YouTube channel Education Wire. Let's talk about Sailing to Byzantium, which is written by William Butler Yeats. देखिए ये पोएम हुई पब्लिश 1928 में। यहाँ पर पोइट जो है अपनी कंट्री को छोड़कर बाइजेंटियम की तरफ जाने की बात करते हैं। जानते हैं ऐसा क्यों? लेट्स स्टार्ट दी पोएम। दैट इज़ नो कंट्री फॉर ओल्ड मैन। यहाँ पर स्पीकर कहते हैं कि यहाँ पर ओल्ड लोगों के लिए जगह नहीं है। दैट इज़ नो कंट्री फॉर ओल्ड मैन मीन्स यहाँ पर कोई स्पेस नहीं है ओल्ड लोगों के लिए। द यंग इन वन अनदर्स आर्म्स, बर्ड्स इन द ट्रीज, दोज डाइंग जनरेशंस एट देयर सॉन्ग। वे कहते हैं कि मोर्टल चीज़ों की बात करते हैं कि इट इज़ फुल ऑफ यूथ्स लाइफ विद यंग लेइंग इन वन अनदर्स आर्म्स। जो यंग जनरेशन है एक दूसरे की आर्म्स में है। बर्ड्स जो हैं ट्रीज़ पर सिंगिंग कर रहे हैं। यहाँ पर मोर्टल चीज़ों की बात कर रहे हैं, रोमांस दिखा रहे हैं, डिलाइटफुलनेस दिखा रहे हैं। बट आगे कहते हैं दोज डाइंग जनरेशंस एट देयर सॉन्ग। वे यहाँ पर सडनली डेथ की बात करते हैं कि ये जो जनरेशन है ये डाइंग जनरेशन है, मीन्स ये जन्म लेते हैं और मर जाते हैं। द सैल्मन फॉल्स, द मैकरल क्राउडेड सीज, फिश फ्लैश और फॉल, कमेंड all summer long, whatever is begotten, born and dies. Salmon is a river and mackerel means fish, a kind of fish. Fowl जो है एक bird, command means प्रशंसनीय है और begotten means जन्म देना। वे कहते हैं fish swimming in the waters or the rivers। यहाँ पर वे नेचर की बात करते हैं कि पूरी समर में ऑल समर लॉन्ग, यह सब कितना प्रशंसनीय लगता है। फिर बात करते हैं वी आर जस्ट लाइक बर्ड्स एंड फिशेस, वी लिव एंड वी डाई। बिगटन मतलब होता है जन्म देना। तो वे बात करते हैं कि हम सब भी इन्हीं बर्ड्स और फिशेस की तरह हैं कि वी लिव एंड वी डाई। कोच इन दैट सेंशुअल म्यूजिक ऑन नेग्लेक्ट, मोन्यूमेंट्स ऑफ अनएजिंग इंटेलेक्ट। ये कहते हैं कि पूरी समर में ये जो वर्ल्ड जो है, जो यंग जनरेशन है वो सेंशुअल म्यूज़िक में फंसे हुए हैं, जिसकी वजह से वे ओल्ड लोगों को वैल्यू नहीं दे रहे, ओल्ड जनरेशन को वैल्यू नहीं दे रहे। यहाँ पर सेंशुअल म्यूज़िक मीन्स मटीरियलिस्टिक वर्ल्डली थिंग्स से है कि संसारिक चीज़ों में फंसे हुए हैं, जिसकी वजह से वे ओल्ड जनरेशन को वैल्यू नहीं दे रहे। यहाँ पर वे मोन्यूमेंट्स को, जो स्मारक है, मोन्यूमेंट्स और स्कल्पचर को अप्रिशिएट करते हैं कि मोन्यूमेंट्स ऑफ अनएजिंग इंटेलेक्ट, क्योंकि मोन्यूमेंट्स हैं, स्मारक हैं, वो हमेशा के लिए यादगार बने रहते हैं। उसको इन्होंने अप्रिशिएट किया है, मोन्यूमेंट्स और स्कल्पचर को अप्रिशिएट किया है कि उनकी कोई एज नहीं होती, वो हमेशा के लिए यादगार बने रहते हैं। उनको इमॉर्टल दिखाया है, उनकी प्रशंसा की है। आगे कहते हैं एन एज्ड मैन इज़ बट अ पार्टली थिंग, अ टैटर्ड कोट अपॉन अ स्टिक, अ लेस सोल क्लैप इट्स हैंड एंड सिंग एंड लाउडर सिंग, फॉर एवरी टैटर इन इट्स मॉर्टल ड्रेस, नोर इज़ देयर सिंगिंग स्कूल बट स्टडिंग monuments of its own magnificence. And therefore I have sailed the seas and come to the holy city of Byzantium. Partly thing यहाँ पर insignificant thing दिखाई गया है कि जिसकी कोई वैल्यू नहीं दी जा रही है। तो कह रहे हैं an aged man is worthless with a tattered coat. Tattered coat यहाँ पर एक मेटाफर यूज़ किया गया है कि ओल्ड एज इज़ लाइक अ कोट हैंग अपॉन अ स्टिक। यहाँ पर ओल्ड एज को इनसिग्निफिकेंट दिखाया कि उसको कोई वैल्यू नहीं दी जा रही है। ओल्ड एज इज़ लाइक अ टैटर्ड कोट अपॉन हिज वीक एंड थिन बॉडी, मीन्स एक स्टिक पर एक कोट हैंग हो रहा है, उसे ओल्ड एज से कंपेयर किया है कि वो जो बॉडी होती है वो एक स्टिक की तरह बन जाती है और उस पर जो है कपड़े पहने हुए हैं। फिर कहते हैं सोल क्लैप इट्स हैंड्स एंड सिंग एंड लाउडर सिंग।
यहाँ पर पर्सोनिफिकेशन यूज़ किया गया है, सोल क्लैप नहीं कर सकती, लेकिन उन्होंने बोला है कि सोल क्लैप इट्स हैंड एंड सिंग एंड लाउडर सिंग। मीन्स वे कहते हैं सब कुछ अच्छा तभी होगा जब सोल रिजॉइस करे इन इट्स ओन पावर एंड मैग्निफिशेंस। मीन्स जब सोल खुश हो, सोल पवित्र हो, सब कुछ अच्छा तभी होगा। ही बिलीव्स इन द सॉन्ग दैट कम्स आउट फ्रॉम एजिंग एंड सफरिंग, जो कि ओल्ड एज में ये सॉन्ग निकलता है। मीन्स द ओल्डर यू गेट द लाउडर यू शुड सिंग। जितना ज़्यादा ओल्ड होते जाओगे उतनी ज़्यादा तुम्हारी सोल जो है लाउडर सॉन्ग आएगी। और यह सॉन्ग कब निकलता है? एजिंग से, सफरिंग से, एक्सपीरियंस से। ओके, सो वे कहते हैं लेटिंग द सोल स्टे अलाइव इफ़ योर बॉडी इज़ अ टैटर। अपनी सोल को पवित्र रहने दो, अपनी सोल को ज़िंदा रहने दो, चाहे तुम्हारी बॉडी कैसी भी हो, भले ही तुम ओल्ड हो रहे हो। तो वो उस सॉन्ग को महत्व देते हैं जो ओल्ड एज में निकलता है। सो वे कहते हैं कि सब कुछ अच्छा तभी होगा जब तुम्हारी सोल पवित्र होगी। सोल क्लैप इट्स हैंड्स एंड सिंग एंड द लाउडर सिंग। तो सब कुछ अच्छा तभी होगा जब सोल पवित्र होगी। और लाउडर सिंग कब करोगे? जितना ज़्यादा ओल्ड होते जाओगे, जितना ज़्यादा सफरिंग तुम्हें मिलेगी। नोर इज़ देयर सिंगिंग स्कूल बट स्टडिंग। कहते हैं इन दिस ओल्ड कंट्री नोबडी रियली वैल्यूड द लाइफ और ऑफ द माइंड एंड द सोल। कहते हैं कि इस कंट्री में, इन हिज ओल्ड कंट्री, वहाँ पर जो उनकी पहली कंट्री थी, वहाँ पर ओल्ड मैन को कोई वैल्यू नहीं दी जा रही है, ना ही सोल को। सब जो हैं सांसारिक चीज़ों के पीछे भाग रहे हैं और ओल्ड एज को वैल्यू नहीं दे रहे हैं, ना ही सोल को। मोन्यूमेंट्स ऑफ इट्स ओन सिग्निफिकेंस। वे कहते हैं ग्रैंड मोन्यूमेंट्स ऑफ इट्स इमोर्टल इंटेलेक्ट। सेल्फ इंडल्जेंस की बात करते हैं, अपने आप को अंदर से पहचानने की बात करते हैं। वे मोन्यूमेंट्स को अप्रिशिएट करते हैं कि मोन्यूमेंट्स जो हैं इमोर्टल हैं, ये हमेशा के लिए यादगार बने रहते हैं, वे एक तरह से अमर हैं, इमोर्टल हैं। एंड देयरफॉर I have sailed the seas and come to the holy city of Byzantium। यहाँ पर लोग जो हैं उनकी ओल्ड कंट्री में लोग वैल्यू नहीं दे रहे हैं लाइफ को, माइंड को और सोल को। सो वे बाइजेंटियम की तरफ सेल कर रहे हैं, बाइजेंटियम की तरफ जा रहे हैं, जो कि एक होली सिटी है। O sages standing in God's holy fire as in the gold mosaic of a wall। गोल्ड मोसेक जो है आर्टिस्टिक पैटर्न है जो कि प्रीशियस स्टोन से, कलरफुल स्टोन से एक वॉल पर बना हुआ है, एक आर्ट है। पोइट जो है यहाँ पर सेजिस से अपील करते हैं जो कि गॉड्स होली फायर में खड़े हुए हैं। वो सेजिस जो हैं ऐसे दिख रहे हैं जैसे कि गोल्ड मोसेक ऑफ द वॉल, जो प्रीशियस स्टोन से आर्ट बनी हुई है उसकी तरह पोइट को वो सेजिस दिख रहे हैं। कम फ्रॉम द होली फायर पान इन अ गायर। पान इन अ गायर मीन्स सर्कुलर मोशन में जो धुआं आसमान की तरफ उड़ रहा होता है। तो पोइट जो है, पोइट वॉन्ट्स टू कम आउट फ्रॉम द होली फायर एंड डिसेंड अपॉन हिम। पोइट जो है अपने सोल को पवित्र कराना चाहते हैं उनसे, तो वे चाहते हैं कि वो होली फायर से बाहर आएँ। जो फायर जो उन्हें ऐसे दिख रही है सर्कुलर मोशन में, जो स्मोक उड़ती हुई, उसमें से वो बाहर आएँ और उनकी सोल को पवित्र करें। एंड बी द सिंगिंग मास्टर्स ऑफ माई सोल। सो पोइट वॉन्ट्स देम टू become the singing masters of his soul and to purify his heart। वे चाहते हैं कि उनके दिल को, उनकी आत्मा को पवित्र कर दे वो सेजिस बाहर आकर। कंज्यूम माई हार्ट अवे सिक विद डिज़ायर्स। यहाँ पर सिक विद डिज़ायर्स का मतलब है कि उनका हार्ट जो है वो अर्थली डिज़ायर्स में फंसा हुआ है, मटीरियलिस्टिक थिंग्स में फंसा हुआ है, उनसे उन्हें बाहर निकाल दे। वे चाहते हैं कि
वो सेंशुअल म्यूज़िक से बाहर निकलकर स्पिरिचुअल म्यूज़िक की तरफ ध्यान दे, सांसारिक चीज़ों से बाहर निकलकर आत्मा को पवित्र करने की तरफ ध्यान दे, स्पिरिचुअल म्यूज़िक की तरफ ध्यान दे। द पोइट हैज़ नॉट बीन एबल टू गेट रिड ऑफ हिज सेंशुअल डिज़ायर्स, वो अभी भी उन्हीं में फंसे हुए हैं, तो वो उन चीज़ों से बाहर निकलना चाहते हैं। एंड फास्टन टू अ डाइंग एनिमल, वे कहते हैं कि उनका जो आत्मा है, उनकी जो दिल है, वो डाइंग बॉडी में फंसा हुआ है, टाइड टू अ डाइंग बॉडी, एंड डज नॉट नो हिज ओन रियलिटी, अपनी रियलिटी नहीं जान पा रहे हैं। इट नोज नॉट वट इट इज़ एंड गैदर मी इन टू द आर्टिफाइस ऑफ इटर्निटी। यदि ये सब कुछ आर्टिफिशियल है, तो वे अपनी हार्ट को प्योर कराना चाहते हैं। वे कहते हैं ओनली दो सेजेस कैन पर्ज हिज हार्ट ऑफ ऑल इम्प्योरिटी, यही सेजेस उनकी हेल्प कर सकते हैं, ये सारी उनकी अंदर की इम्प्योरिटी को हटा सकते हैं और उन्हें परमानेंस प्रदान कर सकते हैं। जैसे कि वो आर्टिस्टिक थिंग को अप्रिशिएट करते हैं, मोन्यूमेंट्स को अप्रिशिएट करते हैं, जैसे कि राइटर्स के वर्क के थ्रू हम राइटर्स को जानते हैं, इसी तरह से वो आर्ट को अप्रिशिएट करते हैं। वंस आउट ऑफ नेचर आई शैल नेवर टेक माई बॉडी फॉर्म फ्रॉम एनी नेचुरल थिंग। वे बात करते हैं कि वे दोबारा जन्म लेंगे तो वो क्या बनना चाहते हैं। वे अर्थली शेप में नहीं आना चाहते, वे ह्यूमन बीइंग दोबारा नहीं बनना चाहते, मोर्टेलिटी और डेथ इस साइकिल में नहीं फंसे रहना चाहते। माई बॉडी फॉर्म फ्रॉम एनी नेचुरल थिंग, वे दोबारा इन मोर्टेलिटी, डेथ और बोर्न और डाई की साइकिल में नहीं फंसे रहना चाहते। वे कहते हैं बट सच अ फॉर्म एज ग्रीशियन गोल्ड स्मिथ्स मेक ऑफ हैमर्ड गोल्ड एंड गोल्ड इनेमलिंग। ऐसा माना जाता है कि ग्रीशियन गोल्ड स्मिथ ने एक बर्ड डिज़ाइन किया था एम्परर के लिए। सो जो पोइट जो हैं, ही वुड लाइक टू बी इन द शेप ऑफ अ गोल्डन बर्ड, जो कि ग्रीशियन गोल्ड स्मिथ ने बनाया था। जो माना जाता है ग्रीशियन गोल्ड स्मिथ ने एक गोल्डन बर्ड डिज़ाइन किया था अपने एम्परर के लिए। तो पोइट जो हैं वो गोल्डन बर्ड की शेप में आना चाहते हैं, ह्यूमन बीइंग दोबारा नहीं बनना चाहते। ऐसा गोल्डन बर्ड जो है, एक गोल्डन बर्ड की तरह आकर, जो कि वर्क ऑफ आर्ट है, जो हमेशा के लिए अमर है, तो वे वैसे बनना चाहते हैं। ये डेथ और बोन के चक्कर से जो परे है, आर्ट है, आर्टिस्टिक थिंग है, इसको अप्रिशिएट करते हैं। तो वे रियल बर्ड नहीं बनना चाहते, गोल्डन बर्ड बनना चाहते हैं अपने एम्परर के लिए। तो टू कीप अ ड्राउजी एम्परर अवेक और सेट अपॉन अ गोल्डन बो टू सिंग। कहते हैं एज अ गोल्डन बर्ड जो है, वे गोल्डन बो पर बैठना चाहते हैं, गोल्डन बर्ड बनकर गोल्डन शाखा पर बैठकर गाना गाना चाहते हैं और अपने ड्राउजी एम्परर, जो उनका सम्राट है सोया हुआ, उसे जगाना चाहते हैं। और टू लॉर्ड्स एंड लेडीज़ ऑफ बाइजेंटियम ऑफ व्हाट इज़ पास्ट और पासिंग और टू कम, वो जो गाना गाएंगे, सिंगिंग सॉन्ग्स ऑल द टाइम्स, द पास्ट, प्रेजेंट एंड द फ्यूचर, वे उस ऑडियंस के लिए पास्ट, प्रेजेंट और फ्यूचर बताने वाला गाना गाएंगे। ऐसा गाना गाने वाला बर्ड, गोल्डन बर्ड, वो बनना चाहते हैं। सो कहते हैं इन द शेप ऑफ सिंगिंग गोल्डन बर्ड हिज सॉन्ग विल बी दैट ऑफ स्पिरिचुअल एक्सटेसी विच विल बी शोन बाय द सोल। जो है स्पिरिचुअल एक्सटेसी होगी, स्पिरिचुअल रूप से आनंद मिलेगा उन्हें, और उस टाइम जो सोल जो है क्लैप करेगी अपने हैंड्स और गाना गाएगी। तो वे गोल्डन बर्ड बनना चाहते हैं, दोबारा से ह्यूमन बीइंग नहीं बनना चाहते, और गोल्डन बर्ड बन के अपने एम्परर को जगाना चाहते हैं, अपने किंग को, और बाइजेंटियम की जनता के लिए, ऑडियंस के लिए पास्ट, प्रेजेंट और फ्यूचर बताने वाला गाना गाना चाहते हैं। सो बाइजेंटियम में आकर वो सेंशुअल म्यूज़िक से दूर रहेंगे और स्पिरिचुअल म्यूज़िक को पहचान पाएंगे,
और बाइजेंटियम जो है होली सिटी है और यहाँ पर आकर वो गोल्डन बर्ड बनना चाहते हैं। सो यहाँ पर कोई एज नहीं होगी पास्ट, प्रेजेंट और फ्यूचर के लिए। सो इसीलिए वो अपनी कंट्री छोड़कर बाइजेंटियम की तरफ सेल करना चाहते थे। So this is all about sailing to Byzantium. I hope you guys understand. If you understand, like that video and subscribe it. Thank you.